नमस्ते, हरिओम। आज हम जो प्राणायाम करेंगे वो होंगे स्पेशली जिनको खर्राटे लेने की प्रॉब्लम है, स्नोरिंग। तो ये जो प्राणायाम है इसका नियमित अभ्यास करने से निश्चित रूप से खर्राटे लेने की प्रॉब्लम में कमी आएगी। लेकिन नियमित करते रहिए, क्योंकि रोज करे, हर रोज करे और योग करे, इसका अच्छे से उपयोग करे। तो सबसे पहले जो आप लोगों के लिए होगा जिनको खर्राटे लेने की प्रॉब्लम है, उसमें सबसे पहले आ जाएगा उज्जयी ब्रीदिंग। उज्जयी का मतलब होता है विजय प्राप्त करना, लेकिन खुद पर विजय प्राप्त करना। तो ये प्राणायाम जिनको खर्राटे लेने की प्रॉब्लम है, थायराइड है, टॉन्सिल है, उन सब के लिए है। सांस लेते हुए और छोड़ते हुए गले से आवाज आएगी। ब्रीदिंग नाक से होगी लेकिन आवाज गले से आएगी। अगर मेरा साउंड आपको ठीक से सुनाई दे रहा है तो इस तरह से करना है। एक तो ये हो गया उज्जयी प्राणायाम, कम से कम 5 मिनट तक, नहीं तो 3 मिनट तो कर ही लीजिए इसको। और दूसरा प्राणायाम होगा अनुलोम विलोम प्राणायाम, बेहतरीन प्राणायाम। सांस लेनी है, ऑपोजिट से छोड़नी है, और जिस नासिका से एक्सेल किया फिर उसी से इनहेल। ऑपोजिट से एक्सेल। ये 1 राउंड हो गया। ऐसे कम से कम 10 राउंड अनुलोम विलोम के करने आपको, या कम से कम 5 मिनट तक अनुलोम विलोम करते रहिए। अनुलोम विलोम तो हाई बीपी, लो बीपी, हर्निया, डायबिटीज सबके लिए अच्छा है। नेक्स्ट प्राणायाम जो करेंगे हम वो होगा भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी भी गले में जिनको तकलीफ है, आंखों की तकलीफ है, कम सुनाई देता है, कम दिखाई देता है, उनके लिए। कान बंद, आंखें बंद और सांस ली। हम ऐसे 5 राउंड आपको भ्रामरी के करने। 5 से 10 राउंड भ्रामरी प्राणायाम करते रहिए। निश्चित रूप से खर्राटे लेने की प्रॉब्लम में कमी आएगी। और इसके अलावा इसके और सारे फायदे भी है। भ्रामरी प्राणायाम ब्रेन के लिए भी अच्छा रहता है। और बेहतरीन मंत्र करेंगे ओम मंत्र। ओम मंत्र भी हेल्प करता है दिमाग के लिए, जिनको नकारात्मक विचार ज़्यादा आते हैं उनके लिए। और खर्राटे लेने से रिलेटेड आज हम प्राणायाम करें तो उसके लिए भी हेल्प करेगा ये। ऐसे ही ओम मंत्र के 5 से 10 राउंड करते रहिए आप, और फर्क पड़ेगा अगर आपको भरोसा है। क्योंकि खुद पर रख भरोसा, जीत का लोग कितने भी सच्चे हैं साथ छोड़ जाते हैं। तो ये श्रद्धा से, आस्था से और विश्वास के साथ करना है। फर्क नहीं बल्कि पूरी तरह से दूर हो जाएगी ये तकलीफ आपकी। बस अपने आप में क्या कमी है, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। वो कमियों को दूर करने के लिए प्रयासरत रहना है आपको। नमस्ते, जय श्री कृष्ण।